हेलो दोस्तों, मैं हूं रवि और आज आपके लिए लेकर आए महिंद्रा सेंचुरो, जिसके अंदर जो मैग्नेट होती है और जो मैग्नेट कोयल के ऊपर चलती है लोहे वाली। इसके अंदर जो अंदर क्या होता है, हम आपको दिखाते हैं कितने मैग्नेट के टुकड़े होते हैं और ये किस प्रकार काम करती है। आज तक कभी नहीं देखा होगा आपने। यह पूरा आपने ये सोचा है कि लोहे का बना होता है, लेकिन आज के लिए हम आपको बताते हैं ये कैसे निकलता है, कैसे काम करता है, कितने टुकड़े होते हैं। ये देखिए, इसको खींच के हम बाहर निकालते हैं पूरा, और ये निकलने के बाद में ये इस अनुसार रहता है अंदर। और मैग्नेट के अंदर ये देखें, इसके अंदर 4 मैग्नेट के टुकड़े होते हैं और ये प्लास्टिक की कैप के अंदर ये आपस में पकड़े रहते हैं। ये देखिए, इसको हम अलग करके दिखाते हैं। ये देखिए, एक मैग्नेट का जो टुकड़ा है इसको अलग किया हमने, और ये देखिए हम लोहे को लगाकर चिपका कर दिखा रहे हैं। ये इस अनुसार काम करता है और ये पूरे मैग्नेट जितने भी गाड़ी होती हैं उसमें इसी प्रकार काम करता है। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और पूरा वीडियो देखने धन्यवाद। ये देखें, पिकअप कोयल के वाली जगह है, यहाँ पे एक खड्डा रहता है जहाँ पे अच्छी तरीके से पिकअप बने और मैग्नेट काम करे पूरा।